क्या बोलते हो ऐश? फैसला कर लिया किसके साथ मुकाबला करना चाहोगे तुम? मैंने फैसला कर लिया। मुझे यकीन है तुम रिजॉर्ट को चुनोगे। मुझे यकीन है तुम राय और को चुनोगे। दोनों की नहीं। मैं तो मुकाबला करना चाहता हूँ और भी दोनों के साथ। तो कहो तुम्हारा क्या ख्याल है? हमें मंजूर है ऐश, तो तुम मोनी से बात करो। मैं उसे चुनना वो आ रहा है। नहीं हो रहा। ये तो तुम्हारा चाल है। मैं यहाँ हूँ। और जीत ही मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, समझे बच्चे? तुम कमजोर हो हमेशा की तरह।